दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ हाउ टू इंसर्ट डेटा इन द डेटाबेस बाय द कनेक्टेड मोड यूजिंग स्टोर प्रोसीजर एंड बाय 3 टायर आर्किटेक्चर। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ब्रिजेश और आप देख रहे हैं टेक्नो टिप्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं, ऐड पे जाके न्यू आइटम में जाके यहाँ पे आ जाना दोस्तों। कोड में एक क्लास हम लोग ऐड करेंगे। इसका नाम हम लोग ले लेते हैं membership.cs करके रहेगा ऐड। ओके, एक और cs ऐड कर लेते हैं। इसका नाम डेल ले लेते हैं, डेटा एक्सेस लेयर। दोस्तों इसीलिए इसको कहते हैं 3 टायर आर्किटेक्चर। ये जो membership.cs है इसको बिजनेस लॉजिक कहते हैं, ये बिजनेस लेयर है। ये जो डेल है ये डेटा एक्सेस लेयर है। ये जो भी है ये डिजाइनिंग पार्ट है इसका है। और इस पे सेव बटन पे डबल क्लिक करते हैं तो हम लोग आ जाते हैं index.aspx.cs पे। ये कोडिंग पार्ट है, ये डिजाइनिंग पार्ट था, ये कोडिंग पार्ट है, ये बिजनेस लेयर है, ये डेटा एक्सेस लेयर है। तो बिजनेस लेयर में हम लोग जितने भी प्रॉपर्टी हैं सब इसमें लिख देंगे। तो चलो दोस्तों प्रॉपर्टी लिख लेते हैं। पहला क्या था, आईडी के लिए प्रॉपर्टी लिख लेते हैं। नेक्स्ट है नेम। ओके, ये हो गया तुम्हारा बिजनेस लेयर। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, इस पे डबल क्लिक करते हैं बटन पे और यहाँ पे हम लोग एक चीज़, इसके पहले हम लोग एक डेटाबेस से इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो ले लेते हैं हम लोग web.config फाइल। इसमें कॉन्फ़िगरेशन के नीचे ऐड करते हैं कनेक्शन स्ट्रिंग। आई होप आप लोगों को पता होगा। ऐड कनेक्शन का नेम दे देते हैं यहाँ पे। प्रोवाइडर का नेम, कनेक्ट कनेक्शन स्ट्रिंग। तो प्रोवाइडर का नेम है system.data
डॉट एसक्यूएल क्लाइंट, और कनेक्शन स्ट्रिंग में इनिशियल कैटलॉग इज इक्वल टू, इसमें डेटाबेस का नाम रहेगा, तो डेटाबेस में का नाम क्या था, ट्यूटोरियल। इसको कॉपी कर लेते हैं, पेस्ट कर दिए, ट्यूटोरियल। सेमीकोलन, डेटा सोर्स इज इक्वल टू, दोस्तों डेटा सोर्स में फिर डेटाबेस में जाइएगा आप लोग, और इस पे क्लिक करना, और जो ये सर्वर नेम इसको कॉपी कर लेना, पेस्ट किए, सेमीकोलन। नेक्स्ट है इंटीग्रेटेड सिक्योरिटी इज इक्वल टू ट्रू। लास्ट में सेमीकोलन नहीं रहेगा, बहुत सारे बच्चे लास्ट में भी सेमीकोलन लगा देते हैं तो एरर आ जाता है, तो लास्ट में सेमीकोलन नहीं रहेगा, बाकी यहाँ पे और यहाँ पे रहेगा। सेव किए। दोस्तों अब आते हैं हम लोग डेल डॉट सी एस यानी डेटा एक्सेस लेयर, इस पे आते हैं, और इसमें हम लोग अब पहले हम लोग एक नेम स्पेस लेते हैं, यूजिंग सिस्टम डॉट डेटा डॉट एसक्यूएल क्लाइंट, और एक और ले लेते हैं, यूजिंग सिस्टम डॉट कॉन्फ़िगरेशन। ये हम लोग लिए हैं कॉन्फ़िगरेशन क्योंकि हम लोग डेटाबेस को कनेक्ट करेंगे अब, तो इसीलिए इसको लिए। अब हम लोग डेटाबेस को कनेक्ट करते हैं, कॉन्फ़िगरेशन मैनेजर डॉट कनेक्शन स्ट्रिंग्स, डेटा इसका नाम, कनेक्शन स्ट्रिंग का नाम आईफोन डॉट कनेक्शन स्ट्रिंग, ये स्ट्रिंग टाइप का वैल्यू रिटर्न करता है, इसलिए हम स्ट्रिंग में इसको होल्ड कर देते हैं।
दोस्तों एक काम और कर लेते हैं हम लोग वाले, स्टोर्ड प्रोसीजर बना लेते हैं इंसर्ट के लिए। तो डेटाबेस में जाते हैं हम लोग, क्रिएट प्रोसीजर, प्रोसीजर का नाम देते हैं सेव। @id इंटीजर, आईडी, नेम, पासवर्ड, जेंडर, हॉबी, कोर्स सबके लिए बनाना पड़ेगा वेरिएबल। @id, @name, इंसर्ट इनटू, टेबल नेम क्या था, एम्प्लॉय, वैल्यूज, वैल्यूज में ये रहेगा तो हम एग्जीक्यूट कराते हैं। गाइस एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि जो सेव है वो प्री डिफाइंड है, सो हम लोग इसको सेव कर देते हैं। एग्जीक्यूट सक्सेसफुली, एग्जिक, प्रोसीजर नाम, वैल्यू डालेंगे आईडी, नेम, पासवर्ड, जेंडर, हॉबी, कोर्स, टेक प्रो अफेक्टेड, सेलेक्ट ऑल द फॉर्म अप्लाई, एग्जीक्यूट। देखो दोस्तों आ गया है, यानी हम लोग का प्रोसीजर सही से रन हो रहा है। अब आते हैं इस पे, चलिए दोस्तों अब हम लोग एक फंक्शन बना लेते हैं सेव के लिए, पब्लिक, जो कि इंटीजर रिटर्न करेगा। क्यों रिटर्न करेगा बाद में बताएंगे। इंटीजर, फंक्शन का नाम सेव, अब कनेक्शन दे देते हैं, कनेक्शन इज इक्वल टू कनेक्शन स्ट्रिंग COWN कंट्रोल V, अब जो भी है अब हम लोग
इसमें क्या लिखते हैं हम लोग, प्रोसीजर का नाम ले लेंगे। प्रोसीजर का नाम क्या था, सेव्ड। इसको कनेक्ट कर देते हैं, कनेक्शन हो गया। और यहाँ पे हम लोग पैरामीटर ले लेते हैं, जो भी बिजनेस लॉजिक का था, मेंबरशिप डॉट सी एस करके था, तो इन सबको प्रॉपर्टी को यहाँ पे कॉल करना पड़ेगा। तो पहले हम लोग इसको ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, मेंबरशिप का ऑब्जेक्ट, कनेक्शन ओपन करते हैं, कनेक्शन क्लोज करते हैं। अब इस कमांड को बताना पड़ेगा कि किस टाइप का कमांड है। स्टोर, तो स्टोर प्रोसीजर टाइप का है, तो उसके लिए हम लोग cmd डॉट कमांड टाइप इज इक्वल टू दोस्तों हम लोग एक यूजर नेम स्पेस और ऐड करना पड़ेगा, यूजिंग सिस्टम डॉट डेटा, क्योंकि स्टोर्ड प्रोसीजर इस डेटा के अंदर स्टोर है। कमांड टाइप डॉट स्टोर प्रोसीजर। अब cmd डॉट पैरामीटर्स डॉट ऐड विथ a value in the bracket semicolon। अब यहाँ पे रहेगा आपका वैल्यू जो भी वेरिएबल था स्टोर प्रोसीजर में। तो सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं आईडी के लिए, कॉपी किए, पेस्ट कर दिया आईडी, और आईडी में कॉमा मेंबरशिप का जो ऑब्जेक्ट बनाए थे, तो ऑब्जेक्ट डॉट आईडी है, तो आईडी जो भी प्रॉपर्टी आईडी के नेम इसको कर देंगे। तो जो भी वैल्यू इंटर होगा आईडी में वो चला जाएगा किसमें, इसमें आईडी में स्टोर प्रोसीजर में। ऐसे ही सब प्रॉपर्टी को कर देते हैं। करते हैं हम लोग cmd डॉट एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी। ये जो एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी है ये रिटर्न करता है इंटीजर, इसीलिए हम यहाँ पे इंटीजर रिटर्न करवाए थे, क्योंकि एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी जो रिटर्न करता है वैल्यू वो इंटीजर टाइप का करता है, इसीलिए हम लोग इसको एक इंटीजर के वेरिएबल लिखें टेम्प नाम का, उसमें इसको जो भी वैल्यू आएगा स्टोर होगा इंटीजर में रिटर्न करा दिए। और रिटर्न टेम्प।
ओके दोस्तों उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो चलिए नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। बाय।